गुड मॉर्निंग गाइस। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे गाइस। तो सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है और हमारी बेबी को बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी जुकाम जकड़न था। इसीलिए हमने सोचा कि क्यों ना आज हम दादी और नानी के नुस्खे बनाते हैं। तो यहाँ पे हमने ले लिया है सरसों का तेल और लौंग, मेथी, अजवाइन, हींग और लहसुन। यहाँ हमने तेल को गर्म करने के लिए रख दिया है और इसमें सारे मिश्रणों को डाल दिया है। अब इसे कम से कम 10 से 5 मिनट तक स्लो फ्लेम पर पकने देंगे। उसके बाद इसे हम नीचे उतार लेंगे और फिर किसी छन्नी या कपड़े की मदद से इसको छान लेंगे। बेबी के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। बेबी या फिर किसी के भी लिए गर्मियों या सर्दियों में भी आप इसे यूज कर सकते हैं। तो गाइस, जब भी आपकी बेबी को सर्दी खांसी जुकाम हो जाए, आप ये नुस्खा ज़रूर आजमाएं। आपकी बेबी के लिए बिल्कुल ही रामबाण है ये आयल। अगर आप सर्दियों में 2 से 3 बार इसे यूज करते हैं तो आपकी बेबी को सर्दी खांसी जकड़न से राहत मिलेगी। तो हमने अपनी बेबी के लिए बनाकर रखा है। अब इसे हम दिन में कम से कम 2 से 3 बार मालिश करेंगे। तो कैसा लगा हमारा ये नुस्खा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।